एक छोटे से हंस का नाम मीशू था। वो हर सुबह तालाब के किनारे खेलता और पानी में अपनी सुंदर परछाई देखता। एक दिन उसने देखा कि बाकी पक्षी आसमान में ऊंचा उड़ रहे हैं। मीशू ने भी उड़ने का निश्चय किया, लेकिन कई बार कोशिश करने पर भी वो गिर जाता। फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी। रोज थोड़ा थोड़ा अभ्यास करता रहा। कुछ ही हफ्तों में उसके पंख मजबूत हो गए। एक सुनहरी सुबह मीशू ने पहली बार लंबी उड़ान भरी और खुशी से चहक उठा। सभी ने उसकी मेहनत की सराहना की